बाहर नहीं निकलना, ठंडी बहुत है। बाहर नहीं जा। कहाँ जा रहा है? यहाँ बैठोगे? हैं? यहाँ बैठने की मजा मिलता है। अरे बाहर नहीं जाना टुटू, बाहर नहीं जाना, सर्दी बहुत पड़ रही है, ठंडी लग जाएगी। हैं? बाहर नहीं जाना, आओ ऊपर से नीचे, नीचे आओ। टुटू क्या कर रहा है मेरा टुटू? आजा आजा मेरा टुटू, टुटू आजा, टुटू आजा, टुटू। आहा, अब मेरा सिर ही जगह बना लिया है। डेली का नियम है, कल भी बैठा था सिर पे, आज भी बैठ गया है। नीचे उतरो मेरा टुकटुक, आजा टुकटुक बेटा, आजा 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 आजा, चले। चाय नहीं पियोगे? चलो चाय पी ले। आजा आजा टुटू, आजा आजा। देखो आराम से बैठे हैं, हाँ, मस्ती से। क्या करें हम, क्या करें? मटक रहे हैं, मजा आ रहा है, हाँ? मजा आ रहा है।